بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله رب العالمين. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر ما بدلوا تبديلا. حضرات، انسان کی فطرت اور حالات، ماحول اور تاریخ کا، تاریخی واقعات کا یہ اثر ہوتا ہے کہ آدمی کسی جگہ جاتا ہے یا کسی سے ملتا ہے، اس کا ماحول بدلتا ہے، کسی نئی جگہ پر وہ قدم رکھتا ہے تو وہاں اس کے سامنے کچھ ایسی حقیقتیں آ جاتی ہیں جو اپنی جگہ بیٹھے بیٹھے نہیں آتی. یہ فطرت انسانی ہے، انسانی نفسیات کا تقاضا ہے. یہ مسجد قافلہ، جو قافلے کے نام سے مشہور ہے، اب بھی اسی نام سے یہ پکاری جاتی ہے، کہی جاتی ہے. یہاں آ کر بے اختیار میرے سامنے قرآن شریف کی یہ آیت آ گئی، جو بالکل حسب حال ہے، جو اس مسجد قافلہ پر نہیں اور صرف اس محلے قافلہ پر نہیں، بلکہ ایک عہد پر، ایک نسل پر، ایک تحریک پر، ایک دعوت پر اور ایک صداقت پر، ایک بطولت اور وفاداری اور اسلام کی صحیح اسلام کو صحیح شکل میں پیش کرنا اور اس کے لیے ہر چیز کو قربان کر دینا، اس کی تاریخ مجسم طریقے پر میرے سامنے آ گئی. میں اس بارے میں بالکل مستر ہوں، یعنی یہ اس میں میرے ذہن کو، میری فکر کو، میں غور و فکر کوئی دخل نہیں ہے کہ قافلے کی مسجد میں قدم رکھوں یا محلے قافلے میں قدم رکھوں، بلکہ میں یہاں تک کہتا ہوں کہ ٹونک کی سرزمین پر قدم رکھوں اور مجھے جماعت مجاہدین یاد نہ آئے. پھر اس جماعت مجاہدین کی وہ ان کے اس کے کارنامے اور اس کارنامہ جس کی تعریف حقیقت میں اس آیت سے بہتر الفاظ میں کی نہیں جا سکتی، اور یہ آیت اس عہد کو یاد دلاتی ہے اور بلکہ قیامت تک کے لیے مسلمانوں کے سامنے ایک نمونہ پیش کرتی ہے اور وہ بتاتی ہے کہ مسلمان کا مقام کیا ہے اور مسلمان اپنے اپنے عہد میں اس کا کیا فریضہ ہے اور وہ کس چیز کا مکلف ہے اور اس کے لیے کیا چیز تعریف، اعتراف اور اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے نعمتوں کے نزول اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے قبولیت کا استحقاق پیدا کرتی ہے. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ آیت مسلمان کے سامنے اسلام کا یہ سمجھنا چاہیے کہ جو معیاری نمونہ ہے، آئیڈیل جو ہے، اسلام کا معیاری نمونہ سامنے رکھتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله علیہ. اہل ایمان کی جماعت بہت بڑی ہے، وہ تو ایک بڑی تعداد ہے اور وہ ایک بڑا دائرہ ہے. اس دائرے میں اللہ تبارک تعالیٰ تخصیص فرماتا ہے کہ اہل ایمان میں کچھ مردان کار ایسے ہیں، اہل عظیمت ایسے ہیں. میں یہ عرض کر دوں، عربی زبان کے ایک طالب علم کی حیثیت سے اور اسے اشتغال رکھنے والے آدمی کی حیثیت سے، جو صرف عربی زبان نہیں بلکہ ہر زبان کے الفاظ کی قوت کو، درجہ حرارت کو، ٹمپریچر کو سمجھتا ہے. الفاظ کا بھی ایک ٹمپریچر ہوتا ہے. جیسے آپ کسی گرم چیز پر ہاتھ رکھیں، ٹھنڈی چیز پر ہاتھ رکھیں تو آپ کہیں ٹھنڈک محسوس ہوگی، کہیں گرمی محسوس ہوگی. ویسے ہی الفاظ کا بھی ایک درجہ حرارت ہوتا ہے. ہر لفظ کی جگہ پر دوسرا، کسی لفظ کی جگہ پر دوسرا لفظ نہیں لایا جا سکتا جب تک یہ نہ معلوم ہو جائے کہ
मौके का क्या तकाजा है और कौन सी चीज उसको सही तौर पर अदा कर सकती है। तो अल्लाह फरमाता है कि अहले ईमान में रिजाल वो मर्दाने कार हैं, वह अहले हिम्मत है। ये रिजाल का लफ्ज जो है ये अरबी में सिर्फ इनास के मुकाबले का लफ्ज नहीं है। जो अरबी जबान के तालिबे इल्म हैं वो समझते हैं कि एक लफ्ज इनास का है, एक लफ्ज रिजाल का है। एक लफ्ज औरतों के लिए बोला जाता है जना तबके निस्वा के लिए, और एक मर्दों के लिए बोला जाता है। तो सिर्फ ये कहा गया कि अहले ईमान में कुछ मर्द ऐसे हैं, यानी औरतें नहीं हैं, मर्द ऐसे हैं। लेकिन यहां औरतों की नफी बिल्कुल नहीं है और यहां जिन्स से बिल्कुल बहस नहीं है कि उनकी जिन्स तबके वो इनास की है, वो उनसा है या जकर है, ये नहीं। बल्कि यहां पर रिजाल क्लब जिसको कहते हैं कि शाबाशी देने का और वो सराहने का और एतराफ का एक लफ्ज होता है। इस तरह कहा गया कि अहले ईमान में कुछ मर्द लोग, कुछ शेर मर्द, यूं बल्कि यूं उसका तर्जुमा कर लीजिए कि अहले ईमान तो बहुत हैं और सब कुछ नसीब हैं और सब अल्लाह से निजात की उम्मीद रख सकते हैं और अल्लाह ताला के वादे हैं उनके साथ। जो आयतें अभी पढ़ी गई और जो पढ़ी जाती हैं वो सब उसकी शाहिद हैं, सारा कुरान मजीद शाहिद है। लेकिन ये मौका व महल जो है इस आयत के नुज़ूल का अगर आप तफ़सीर में देखें, और मेरे इस वक्त पढ़ने का भी जो मौका है वो ये कि यहाँ पर रिजाल का लफ्ज महज उसके उनकी जिन्स बयान करने के लिए नहीं है। यानी ये इसका ये मतलब नहीं है कि औरतें काम नहीं कर सकती, मर्द ही काम कर सकते हैं, नहीं। अहले ईमान में कुछ ऐसे शेर मर्द लोग हैं, ऐसे शेर मर्द हैं, ऐसे बाहिम्मत लोग हैं, आली हौसला लोग हैं, साहिब अज़्म हैं, सदकू अहदुल्लाह अलैह, जिन्होंने जो अल्लाह से अहद किया था, वादा किया था, उसको सच कर दिखाया, पूरा कर दिया। सदकू अहदुल्लाह अलैह फमिन उमन खबाना हो, उनमें से कुछ लोग वो हैं जो अपना वक्त पूरा कर चुके और अल्लाह के यहाँ जा चुके, अल्लाह तआला के यहाँ उनको इनाम मिलेगा। और अल्लाह आखिरत तो खैर वाब का आखिरत का तो कहना क्या। अमिन हो मंतजिर, और जो अभी इनका वक्त नहीं आया वो इंतजार में है लेकिन अपने अहद पर कायम है। अमिन मंतजिर अमां बदलू तब्दीला, और उन्होंने कोई तब्दीली नहीं की। मैं अर्ज करना चाहता हूँ इस्लाम, इसमें इस्लाम की तारीफ आ गई है, और ये तारीफ जैसे करने अव्वल के मुसलमानों के लिए ये एक मयारी चीज है, कानूनी चीज है। क़यामत तक के आने वाले मुसलमानों, पैदा होने वाले मुसलमानों के लिए, सब के लिए ये एक नमूने अमल है और ये एक मयार है, कामयाबी के मयार है। अल्लाह तबारक तआला की तरफ से एक सनद है कि मुसलमान असल में इस्लाम क्या है। इस्लाम महज जबान से कलमा पढ़ लेने का, बेशक इस्लाम उस पर उसको हम मुसलमान ही कहेंगे, हम उसके इस्लाम में शक नहीं करेंगे, जो कलमा पढ़ेगा वो भी, और हम उसको कदर की और एहतराम की निगाह से देखेंगे। लेकिन इस्लाम इस पर खत्म नहीं हो जाता कि कलमा पढ़ लिया जाए या किसी मुसलमान खानदान में कोई बच्चा पैदा हो जाए, उसके बाद उसका नाम इस्लामी रखा जाए, फिर अकीका हो, फिर वो बुलूग को पहुंचे और फिर वो मुसलमान कहलाए, अपने को खुद भी मुसलमान कहे, दूसरे भी कहें, ये नहीं। बल्कि मोमिन रिजाल सदकु मा अहदुल्लाह अलैह, उसने अल्लाह के साथ कोई अहद किया है। ये कलमा क्या है? ये अल्लाह के साथ एक अहद है। क्या अहद है? हम अल्लाह के अहकाम के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे, हम इस दुनिया का खालिक और राजिक और मालिक और नाफे और जार और मुइज़ व मुज़िल और कारसाज़ हकीकी और वो मालिकुल मुल्क हम खुदा को समझेंगे। ये इस्लाम जो है, ये कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये एक अहद है, ये एक ऐलान है इसका कि हम इस बात का ऐलान करते हैं अपनी जबान से, फिर अपनी जबान हाल से भी हम इसको साबित करेंगे कि इस दुनिया का पैदा करने वाला, इस दुनिया का चलाने वाला तन्हा एक जात है, खुदा की एक जात है। अला लहुल खल्क वल अम्र, याद रखो उसी का नाम है, उसी काम है पैदा करना, उसी काम है चलाना, हुक्म चलाना। यानी वो इसका खालिक भी है, मुंतजिम भी है। अंग्रेजी में अगर मैं कहूँ तो वो क्रिएटर भी है और एडमिनिस्ट्रेटर भी है। ये नहीं कि पैदा कर दिया और
दूसरों के हवाले कर दिया या अपने हाथ पर छोड़ दिया कि अब जो कुछ हो आदमियों की कोशिशें हैं, उनके नतायज हैं, मौके हैं और अशिया में नफो जरर की सलाहियत रख दी कि नहीं, वो एक एक जर्रे का मालिक है। कोई पत्ता हिल नहीं सकता, कोई जर्रा अपनी जगह से हट नहीं सकता, कोई काम दुनिया में हो नहीं सकता, कोई कोई तब्दीली दुनिया में आ नहीं सकती, न किस्मतें बदल सकती हैं, न हालात बदल सकते हैं, न मुमलकतें बदल सकती हैं, और आदमी की सलाहियत जो कुछ भी है सब अल्लाह के हाथ में। तो असल में इस्लाम एक अहद है। अब इस अहद को देखना, यह वो अहद ये है कि हम इस दुनिया का पैदा करने वाला और चलाने वाला खुदा को समझेंगे, उसी को राज़िक़ हकीकी मानेंगे और उसी के अपनी किस्मत उसी के हाथ में समझेंगे और नाफे औजार उसी को मानेंगे, उसके सवा किसी के सामने सर झुकाएंगे, न किसी के सामने वो एहतियाज का और इल्तिजा का हाथ फैलाएंगे या दामन फैलाएंगे। ये एक अहद है। इस्लाम पूरा इस्लाम एक अहद का नाम है। अब उसमें देखना ये है कि वो कितने लोग हैं जो इस अहद को पूरा करते हैं और वो कितने लोग हैं जो अहद करके भूल जाते हैं, अहद करके भूल गए हैं। तो इसमें सहाबा इकराम की मिसालें हमारे सामने आती हैं कि जिन्होंने जब कलमा पढ़ा तो उसके बाद फिर न उनको अपनी जान की परवाह रही, न माल की परवाह रही, न अहल आयाल की परवाह रही, न इज्जत और जिल्लत की परवाह रही और न सेहत की परवाह रही और न रिस्क की और माल की परवाह रही और न तारीफ और मजम्मत की, हजों की या मदा की परवाह रही, किसी चीज की परवाह नहीं रही। ये इस्लाम एक अहद है। ये बात है जो मुसलमानों को समझनी चाहिए और खासतौर पर इस जमाने में, इस इब्तला और आजमाइश के दौर में समझना चाहिए और खासतौर पर इस काफिले की मस्जिद में जो हजरात जमा हुए हैं, अल्लाह ने जिनको तौफीक दी और जिनको भेजा है, उनको समझना चाहिए कि उनके सामने एक मिसाल है अल्लाह के उन बंदों की जो बालाकोट की शहादत गाह से, मशहद बालाकोट से वहां यहां आए, बुलाए गए और अल्लाह ताला के यहां मुकद्दर भी था और फिर यहां उसके असबाब भी पैदा हुए कि नवाब वजीर तआला मरहूम अल्लाह उनकी तुर्बत को ठंडा रखे और उनको अल्लाह ताला अपनी नेमतों से और सरफराजियों से मलामाल करे। उन्होंने मैं इसरार करके नहीं बल्कि कहा जा सकता है और कहने वालों ने कहा कि खुशामद करके इस काफिले को बुलाया कि यह काफिला, इस काफिले का वरूद बायस बरकत है, यह काफिला अगर आएगा वहां अल्लाह की रहमतें नाजिल होंगी। और ये वो लोग थे जिन्होंने अपनी जान देने में कोई कसर नहीं उठा रखी, कोई दकीका नहीं उठा रखा। मेरे माना इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह हर सैयद साख पास तशरीफ लाते हैं और ये तारीख में लिखा हुआ है और कई बार ये कहते हैं कि हजरत इजाजत दीजिए कि मैं अल्लाह के रास्ते में ये सर कुर्बान करूं। सैयद साहब फरमाते हैं कि मौलाना अल्लाह आपके इल्म से बड़ा काम लेगा, आपकी तहरीर से, आपकी तकरीर से और आपकी तबलीग से, तो आप ऐसी जल्दी न कीजिए। लेकिन उसे सब्र नहीं होता, बार बार कहते हैं कि इजाजत दीजिए कि हम सर कुर्बान कर दें, हम जो अहद करके आए थे वह अहद पूरा कर दें। बिलाकर सैयद साहब रहमतुल्लाह अलैह ईमा हुआ या वो समझे कि मना नहीं करते और उन्होंने वहां सर कटा दिया अल्लाह के राह में। तो रिजाज सदक महारे, ये इस्लाम जिसके खुदा जिसकी अल्लाह ताला ने जिससे हमें सरफराज फरमाया है और हम पर एहसान फरमाया है जिस इस्लाम के जरिए, ये इस्लाम से जिसका नाम नहीं है कि आप कहें कि हम मुसलमान हैं, मुसलमान का नाम रख लें, मुसलमानों किसी माशरत यानी घर का नक्शा आपका मुसलमानों का सा हो और मस्जिद भी जाएं, कभी कभी जाएं या पाबंदी के साथ जाएं और अपने को मुसलमान कहें। ये एक अहद है, ये एक यूं कहना चाहिए अगर खुदा करे बेदबी ना, ये एक चैलेंज है जमाने के लिए, एक चैलेंज है कि हम मुसलमान हैं, हम अपने अकायद मुसलमान हैं, हम इबादात में मुसलमान हैं, हम अपने अखलाक में मुसलमान हैं, हम मामलात में मुसलमान हैं, हम अपने कानून अपने तर्ज मुआशरत में मुसलमान हैं, हम आपस के ताल्लुकात जो मियां बीवी के ताल्लुकात होते हैं, बाप बेटे के ताल्लुकात होते हैं, भाई भाई के ताल्लुकात होते हैं, हमसायों से ताल्लुकात होते हैं, शहर से ताल्लुक होता है,
हम इन सब चीजों में कानून इलाही के पाबंद हैं, हम कुछ नहीं जानते। हम पहले ये देखेंगे कि अल्लाह का हुक्म क्या है इस मौके पर। उस अल्लाह के उस हुक्म से अगर सारी हमारी जायदाद जाती हो और हमारी पानी फिर जाता हो हमारे तमाम कमाई पर, हमारे सरमाए पर, और हम एक एक लुकमे के मोहताज हो जाते हैं, जब भी हम यही करेंगे। ये है असल में इस्लाम। इस्लाम एक अहद का नाम है। इस्लाम सिर्फ एक कौमियत का नाम नहीं है। इस्लाम किसी एक महज तहजीब का नाम नहीं है। इस्लाम किसी आबादी के एक उनसुर के कुछ इम्तियाज अपने को एक खास नाम से मौसूम कर लेने का नाम नहीं है, जैसे किस वक्त आम तौर पर हो रहा है। इस्लाम मुल्क से आखिर तक एक अहद है और एक पैमान है अल्लाह के साथ, और एक ऐलान है दुनिया के सामने कि हमारे लिए फैसला कुन चीज, हमारे लिए काबिल अमल चीज, जो कह लीजिए हमारे लिए काबिल अमल नहीं, हमारे लिए काबिल गौर चीज, काबिल गौर भी चीज वो होगी जिसके साथ अल्लाह उसके रसूल का हुक्म होगा, अल्लाह की तरफ से उसका हुक्म दिया जाएगा, रसूल उसकी तशरीह फरमाएंगे। जो अल्लाह का हुक्म होगा, जो रसूल की तशरीह होगी, या जो उसवा रसूल होगा, रसूल का नमूना होगा, हम उस पर अमल करेंगे। इसमें अगर हमें अपनी जायदाद से दस्तबरदार होना पड़े, हमें अपने माली मनफात से दस्तबरदार होना पड़े, हमें अपनी सहूलतों से दस्तबरदार होना पड़े, हमें निशाने मलामत बनना पड़े, हमारे लिए जिंदगी गुजारना दुश्वार हो जाए और हमारे नाम धरे जाएं, और फिर आखिरी दर्जे की चीज ये है कि किसी मुल्क में यहाँ हालात मुख्तलिफ होते रहते हैं, उस मुल्क में हम निगाह पर चढ़ जाएं, और हम निगाह पर चढ़ना ही नहीं, हम फांसी के तख्ते पर चढ़ जाएं। निगाह क्या चीज है, निगाह पर चढ़ना क्या नुकसान देता है, हम फांसी के तख्ते पर भी चढ़ जाएं। हमारे साथ बिल्कुल एक मुखालिफ बागी कौम या एक बेवफा कौम, मुल्क की बेवफा कौम, गद्दार कौम कैसा हमारे साथ सलूक होने लगे, हमारे लिए मुलाजमतों के दरवाजे बंद हो जाएं। मैं साफ कहता हूं, मुलाजमतों के दरवाजे बंद हो जाएं, हमारे लिए हमारे बच्चों की तालीम मुश्किल हो जाए, हमारे लिए माश का जरूरी हिस्सा हासिल करना मुश्किल हो जाए, जब भी हम वही करेंगे जो अल्लाह उसके रसूल का हुक्म है। इसलिए अल्लाह तआला इस आयत में फरमाता है, अहले ईमान में वो शेर मर्द लोग हैं, वो जाबाज लोग हैं, वो जहां सिपार लोग हैं, जिन्होंने सदक, जिन्होंने, और अल्लाह तबारक तआला जब सिद्क का लफ्ज बोले, कुरान मजीद बोले, तो फिर उसकी उमूमियत, उसकी शमूलियत, उसका उमुक, उसकी ताकत का कोई शुमार नहीं। इसके लिए हमारे पास कोई पैमाना नहीं नापने का। जिसको खुदा कहते कि सदकून उन्होंने सच कर दिखाया, उसका मतलब यह है कि 100% सच कर दिखाया। उसमें न मुदाहनत थी, न उसमें निफाक था, न उसमें मसलहत अंदेशी थी, न उसमें वो ताखीर थी, कुछ नहीं था। मिनल मोमिनीन रिजालुन, जो बड़ी सी बड़ी सनद दी जा सकती है, मैं आपके सामने सफाई से कहता हूं, जो बड़ी सी बड़ी सनद दी जा सकती है इज्जत की, सबसे बड़े इज्जत वाले की तरफ से जो सबसे बड़ी इज्जत की सनद दी जा सकती है, और जो तौसीक की जा सकती है, वो इन अल्फाज में मौजूद है कि इसके ऊपर अगर जिन लोगों पर यह आयत नाजिल हुई थी उन पर अगर वज कैसे तारीफ हो जाती थी, कोई ताज्जुब नहीं। अगर अपना घर बार लुटा देते, लुटा दिया उन्होंने, अल्लाह ताला शहादत सदफू महादुल्ला अलैह, उन्होंने सच कर दिखाया जिस पर उन्होंने अल्लाह से, जिसके लिए उन्होंने अल्लाह से आयत किया था, और जरा भी वो अपनी जगह से हटे नहीं। आज हम मुसलमानों की हालत क्या है, हम मुसलमान देखते हैं कि इस बात की कितनी गुंजाइश है, इसमें नफा नुकसान का क्या तवाजुन है, नफा कितना है, नुकसान कितना है, इसमें नेकनामी है कि बदनामी है, इसमें कुछ सियासी बदगुमानियां तो नहीं इसमें शामिल हो जाएंगी, इकतदी परेशानियां तो नहीं शामिल हो जाएंगी, हमारी औलाद का खानदान का मुस्तकबिल तो नहीं मशकूक हो जाएगा, खतरे में पड़ जाएगा। हम यहां तक कि आखिरी तक जाइए, हम इलेक्शन जीत सकेंगे कि नहीं जीत सकेंगे, हम कोई ओहदा पा सकेंगे नहीं पा सकेंगे, हम इस मुल्क में बाइज्जत तरीके से जिंदगी गुजार सकेंगे नहीं गुजार सकेंगे, ये सारी चीजें ये ख्याली चीजें हैं, इनके अल्लाह तबारक तआला क्या कोई इनका कोई वजन नहीं है। अल्लाह ने सारी उन लोगों की एक सदकू महदुल्ला, जिन्होंने जो अल्लाह से अहद किया था उसको सच कर दिखाया,
पूरा करके बता दिया कि ऐद इस तरह पूरा किया जाता है। फमिनहुम मन कज़ा नहबहु, उनमें से कुछ वो थे जो आखिरी नतीजे तक पहुंच गए, जिन्होंने अपना वक्त पूरा कर लिया और वो मौत के घाट उतर गए, शहादत का दर्जा उन्होंने हासिल किया, अपने खून का आखिरी खतरा बहा दिया। अमिन हम यंतजिब, और कुछ वो लोग हैं जिनके लिए अभी वक्त नहीं आया था अल्लाह की तरफ से, वो भी एक तकदीरी बात है, मौत का वक्त मुकर्रर है, शहादत भी मौती की एक किस्म है, उसका भी वक्त मुकर्रर है। ऐसे ऐसे वाकयात हम देखते हैं फतूहात की तारीख में और इसमें जिहाद की तारीख में, मराहिम की तारीख में, कि कोई कसर नहीं उठा रखी है। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हथेली पर सर रखे हुए जंग कर रहे हैं, ये तो सही माना में कहना चाहिए, हथेली पर सर रखे हुए जंग कर रहे हैं, और कोई उसमें कोई किसी किस्म के कोई आड़ नहीं, कोई उसमें जरा सी कोई इसमें तरद्दुद नहीं, लेकिन अल्लाह ताला सलामत रखता है। कितनी जंगों को फतह किया, कितनी जंगों की फतह का सेहरा उनके सर बंधा हुआ है, और एक खालिद नहीं, कितने आप ही के शहर के लिए काबिल फख्र सैयद अब्दुर्रज़्ज़ाक साहब कलामी मरहूम, जो इसी काफिले के रहने वाले थे, सादात काफिला के फर्द थे, हर सैयद साहब रहमतुल्लाह अलैह के हकीकी भांजे के पोते थे, पोते या बेटे के सैयद अब्दुर्रज़्ज़ाक कलामी, वो उन्होंने फ़ुतूहुश शाम का तर्जुमा किया है। हमें आप इस वक्त बे अख्तियार याद आ गई बात, फिर पहले से सोची।